The Daffodils. गुले नरगिस। The inspiration for the poem came from a walk he took with his sister Dorothy around Glencoyne Bay, Ullswater, in the Lake District on April 15, 1802, came across a long belt of daffodils. Written in 1804, it was first published in 1807 in poems in 2 volumes, and a revised version, the more commonly known, was released in 1815. It consists of 4 6-line stanzas, in iambic tetrameter and an ABABCC rhyme scheme. Well known, and often anthologized, I Wandered Lonely as a Cloud, is commonly seen as a classic of English romanticism within poetry. ये नज़्म लिखने का ख्याल विलियम वर्ड्सवर्थ को 15 अप्रैल 1802 में तब आया जब वो एक दफ़ा अपनी बहन डॉर्थी के साथ ग्लेनकॉइन बे, उल्सवाटर लेक डिस्ट्रिक्ट में एक वॉक पर था। वहाँ पर वो गुले नरगिस की एक लंबी सी पट्टी के पास से गुजरे। ये नज़्म पहली दफ़ा 1804 में लिखी गई और इसको पहली दफ़ा पब्लिश 1807 में 2 नज़मों के वॉल्यूम में किया गया, जबकि इसका रिवाइज्ड वर्जन, जो कि ज़्यादा जाना पहचाना जाता है, इसको 1815 में शाया किया गया। ये नज़्म 4 6 सतरी बंदों पर मुश्तमिल है, जो कि आइम्बिक टेट्रामीटर में लिखे गए हैं और इसकी राइम स्कीम ABABCC है। अंग्रेज़ी रोमानवी शायरी के अंदर मैं अकेला घूमता था बादल की तरह को एक क्लासिक के तौर पर देखा जाता है। The daffodils. I wandered lonely as a cloud that floats on high o'er vales and hills, when all at once I saw a crowd, a host, of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. मैं इस बादल की मानिंद आवारा फिर रहा था, जो कि पहाड़ों और वादियों पर तैरता रहता है, कि यकायक देखा मैंने एक ग्रोह, सुनहरी आबी नरगिस के फूलों का एक जमकफीर, झील के किनारे दरख्तों के साए तले, हवा के साथ झूमते और लहराते हुए। Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. जिस तरह से सितारे एक साथ चमकते हैं और कहकशां में झिलमिलाते हैं, इसी तरह ये फूल भी ताहद्दे निगाह फैले हुए थे। झील के किनारे किनारे एक ही नज़र में मैंने 10,000 फूलों को रक्स करते देखा, जिनके सरमस्त थे और खुशी से लहलहा रहे थे। The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. A poet could not but be gay, in such a jocund company. I gazed and gazed but little thought what wealth the show to me had brought. मौजें भी इनके साथ रक्स कर रही थीं, मगर इनकी ये खुशी और सरूर की कैफियत चमकदार मौजों को मात दे रही थी। एक शायर क्यों नहीं खुश होगा इस मुसर्रत भरी महफिल में रहकर। मैं इस मंजर को देखता और देखता ही रहा, मगर मुझे इस वक्त ख्याल नहीं था कि इस नज़ारे से मुझे क्या दौलत हासिल हुई थी। For oft, when on my couch I lie in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure fills, and dances with the daffodils. William Wordsworth. कि अक्सर जब मैं अपने बिस्तर पर फारिग या उदास मूड में लेटता हूँ, वो मंज़र मेरे तसव्वुर को जगा देता है और तन्हाई मेरे लिए रहमत बन जाती है। मेरा दिल खुशी से मामूर हो जाता है और आबी नरगिस के फूलों के साथ रक्स करने लगता है। शायर विलियम वर्ड्सवर्थ।